الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پارہ پہلا، الف لام میم، سورہ دوسری، البقرہ، آیت نمبر 41. پچھلے آڈیو میں نے عرض کی تھی کہ مصدقن کی جو تفسیر ہے، کچھ اس کے بارے میں عرض کروں گا. تفسیر نعیمی جلد اول، اس آیت کے تحت مفتی احمد یار خان نعیمی صفحہ نمبر 331 پر مصدقن کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ یہاں پر جو مصدقہ جو فرمایا ہے، اس کے تین معنی ہیں. سب کو پتا ہے مصدق سچ سچ کرنے والا، سچا ثابت کرنے والا، سچا کہنے والا. اس میں کسی کی تصدیق کرنے والے کو مصدق کہتے ہیں. تو فرماتے ہیں تین معنی. پہلا، کہ قرآن جو ہے یہ تمہارے ساتھ جو کتاب ہے انہیں سچا کرنے والا ہے. جو کچھ تم ارشاد فرما رہے ہو، جو کچھ تم بیان کرتے رہے ہو، اسے سچا کرے گا. دوسرا معنی یہ ہے کہ تمہاری کتابوں کو قرآن کہے گا کہ یہ سچا ہے، یہ کتابیں سچی ہیں. تو یہ ایک معنی یہ کہ سچا کہنے والا، اور تیسرا معنی یہ کہ سچا کروانے والا. اب کیسے تینوں معنی ہوں گے، اس کی مثالیں اسے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. میں کوشش کرتا ہوں کہ آسان کروں، عرض کروں. تو پہلا معنی یہ کہ تم بیان کرتے رہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنے والے ہیں، آخری نبی آنے والے ہیں. تم پچھلے انبیاء کی جو باتیں، موسیٰ علیہ السلام کی، عیسیٰ علیہ السلام کی، اور دوسرے نبیوں کی جو باتیں تورات میں لکھی ہیں، تم ان کو بیان کرتے رہے. قرآن نے آ کر تمہاری ان باتوں کو سچا کر دیا، سچا ثابت کر دیا. تم جو کچھ کہہ رہے تھے کہ آخری نبی ایسے ہوں گے، انہی نشانیوں کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے، تو تمہاری بات سچی ثابت ہو گئی. تم جو کہہ رہے تھے کہ آخر ایسے ایسے انبیاء گزرے ہیں، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، یہ سارے واقعات ہوئے ہیں، ہماری تورات میں لکھا ہے، تو قرآن نے کہا، سچا کر کے دکھا دیا کہ نہیں، یہ جو کچھ لکھا ہے، سچی باتیں جو لکھی ہیں تحریف کے بغیر ہے، وہ صحیح ہے. تو قرآن نے تمہیں سچا ثابت کر دیا. تو سچا کرنے والا یہ، اب سچ تم جو کہہ رہے ہو، تمہاری جو کتاب ہے وہ سچی ہے، یہ بھی قرآن کہہ رہا ہے. وہ کیسے سچا کرنے والا؟ یعنی اگر حضور نہیں آتے تو یہ تو جھوٹے ثابت ہو جاتے نا. ابھی کوئی یہ کہتا رہے کہ بھائی کل جو ہے بارش ہو جائے گی، کل بارش ہوگی، اور اگر بارش نہ ہو تو لوگ کہیں گے ارے کیا جھوٹا دیں، ہے نا. کچھ وہ آسمان کے حالات کو دیکھے، موسم وغیرہ کو سمجھنے کی کوشش کرے، اور پھر اندازہ لگا کر کہہ دے کہ کل بارش ہوگی. تو اگر بارش نہ ہو تو لوگ کیا کہیں گے، جھوٹا ہے، اور بارش ہو جائے تو اس کی تصدیق ہو گئی. تو بارش نے اسے سچا ثابت کر دیا. تو ویسے ہی قرآن پاک نے نازل ہو کر، قرآن پاک نے آ کر انہیں سچا ثابت کر دیا. قرآن سچا ثابت کرنے والا، تمہاری کتابوں کو، تمہاری باتوں کو، تمہارے ساتھ جو ہے، قرآن نے انہیں سچا ثابت کر دیا. اب دوسری بات، کہ سچا کہنے والا،
जो तुम अंबिया अलैहिम सलाम के वाकयात और किस्से बयान करते आए हो, इन पर नजर डालें तो अंबिया अलैहिम सलाम कमोबेश 1,24,000 या 2,24,000, समझ लीजिए हजारों अंबिया आए। तुमने भी कहा इतने इतने नबी आए। तुम्हारी उन्हीं बातों को कुरान ने कहा कि ये सच हैं। हजारों में से जिन नबियों का तज़किरा कुरान पाक में है, आप गिन सकते हो जिन नबियों का नाम कुरान पाक में मौजूद है, जिनका जिक्र आया है, वो आप उंगलियों पर गिन सकते हैं। यानी कि तमाम अंबिया का जिक्र नाम के साथ कुरान पाक में मौजूद नहीं है। जिनका नाम आया है, इसका मतलब ये नहीं कि जो दूसरे अंबिया रहे वो है ही नहीं। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। हमें यही हुक्म है कि हम हर नबी की तस्दीक करें, हर नबी की तस्दीक करें, चाहे कुरान में नाम के साथ जिक्र है या नहीं, लेकिन जिनके बारे में बस ये फरमा दिया गया कि अंबिया हैं, अहादीस में जिक्र आ गया, 1,24,000 कम हो बेश, कम या ज्यादा, तमाम की हम तस्दीक करते हैं, सब पर हमारा ईमान। तो मतलब यह है कि कुरान ने जिनका जिक्र कर दिया नाम के साथ, जिनके बारे में बयान फरमा दिया, जिनके वाकयात कुरान ने बयान कर दिए, उनका जिक्र कयामत तक होता रहा और होता रहेगा। और जिनका नाम, जिनका जिक्र कुरान पाक ने नहीं किया, उनके बारे में हमें कोई मालूमात नहीं, बस ईमान ला रहे हैं लेकिन मालूमात नहीं है। तो ये कुरान जो तुम जो कह रहे थे कि हमारी किताबों में ये लिखा है, तो कुरान ने उसे ऐसा सच्चा कर दिया कि क़यामत तक उन अंबिया का जिक्र होता रहा। कुरान ने सच्चा कह दिया कि ये सच है, ये बातें तौरात में जो लिखा है, इंजील में जो लिखा है, ये सच है, ये वाकयात सच है, जिसकी कुरान ने वजाहत फरमा दी, जिसको कुरान ने बयान कर दिया और आगे क़यामत तक के लिए सच्चा कह दिया। तो सच्चा तुम्हें साबित किया, तुम जो कह रहे हो वो सच है, ये कुरान ने कहा। अब जो तुम कह रहे हो उसे सच्चा करवा रहा है कुरान पाक, वो भी कैसे, वो भी समाज फरमा लीजिए। अब तीसरा माना बड़ा अहम, कुरान सच्चा साबित करवा भी रहा है तुम्हारी किताबों को, तुम्हारी बातों को, तुम्हारे तमाम जो चीजें तुम बयान करते हैं उन्हें कुरान सच्चा साबित भी करवा रहा है, सच्चा करवा भी रहा है। पहले तो खुद जो तुमने कहा उसे कहा कि हाँ ये सच है, कुरान ने साबित किया, फिर ये कि जो कुछ ये बयान कर रहे हैं, जो तुम्हारे जो कुछ बयान कर चुके हैं, ये वो चीज़ें हुई नबी तशरीफ लाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ कहा सच साबित हो गया। अब पूरी दुनिया से कुरान मनवा रहा है कि जो कुछ तौरात और इंजील में है वो बिल्कुल सच है, सच्चा करवा भी रहा है, मनवा रहा है दुनिया से। अब देखिए तौरात इंजील इसके मानने वाले यहूदी बनी इसराइल, लेकिन कुरान का दायरा जो है ये तमाम खलकत के लिए, सबने कुरान को मानना है। और कुरान को जिस जिसने माना उस पर लाजिम है कि वो पिछली किताबों पर भी ईमान लाए, तौरात को भी माने, तौरात पर भी ईमान लाए, इंजील पर भी ईमान लाए, जबूर पर भी, तमाम सहाइफ जो अल्लाह ने नाजिल किए उन सब पर ईमान लाए। किसी एक का भी इनकार किया तो काफिर, ईमान मुकम्मल नहीं। जिस तरीके से कुरान की एक आयत का इनकार करने वाला भी काफिर, उसी तरीके से पिछली किताबों का इनकार करने वाला भी काफिर। तो कुरान ने तो तुमसे, तुमने जो कुछ बयान किया था, जो कुछ कुरान ने, जो कुछ तुम्हारी किताबों में लिखा हुआ, कुरान ने उनकी तस्दीक ना खुद की बल्कि लोगों से करवाई भी, और ऐसी करवाई कि क़यामत तक के लिए तौरात और इंजील और ज़बूर के चलते होंगे। सबको मनवाया कुरान ने, सबको, और ऐसा मनवाया कि जो काम तुम तौरात और इंजील के जरिए से नहीं करवा सके, कुरान ने वो खुद से करवा दिया। जैसे हजरत मरियम रबी अल्लाह ताला अन्हा, इनके बारे में साफ साफ मौजूद है कि लोगों ने इन पर तोहमत लगाई कि बगैर बाप के बेटा है, माज़ अल्लाह रब्बिल आलमीन,
तोहमत लगाई गई आप पर। कुरान ने उनकी पाक दामनी को साबित किया और ऐसा साबित किया कि कुरान पाक जो जो पढ़ते रहेंगे क़यामत तक जितने पढ़ने वाले रहेंगे, जितने पढ़ेंगे, जितने ईमान लाएंगे, सबको ये ईमान लाना है कि हज़रत मरियम पाक दामन है। उन पर यह तोहमत लगाई गई है, गलत है। तो कुरान ने तो तुम्हारी तुम्हारी किताब में जो लिखा है उसको कुरान ने क़यामत तक के लिए लोगों से सच्चा साबित करवा दिया है। वहीं पर मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, आपके बारे में क्या क्या लोगों ने किया, लोगों ने कैसी कैसी बातें की, फिरौन ने क्या क्या जुल्म ढाए, कुरान ने उन सब सारी चीज़ों को जो लोगों ने आपके खिलाफ की उन सबका इनकार किया और आपकी बड़ाई बयान फरमाई, आपकी अजमतों को बयान किया। तो कुरान ने तो तुम्हारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन पर उनके बारे में भी कुरान ने खूब चर्चे किए, उनका भी खूब जिक्र किया, उनकी भी अजमत और शान को बयान फरमाया। मुसलमानों पर लाजिम है कि मूसा अलैहिस्सलाम पर भी ईमान लाएं, उनको भी मानें। तो कुरान तो तुम्हारी बातों को सच्चा साबित कर रहा है और ऐसा साबित कर रहा है कि क़यामत तक सबको उसे सच मानना पड़ेगा। तो मतलब कुरान तो तुम्हारी बेहतरी, तुम्हारी भलाई कर रहा है। जो तुमने जो कुछ कहा जो तुम्हारी किताबों में रहा, कुरान ने उन सबको सच साबित किया। यहाँ तक के जो अहकामात तुम्हारी किताबों में रहे, कुरान ने उनमें से कुछ को मंसूख किया, कुछ वैसे ही रहे। अब ये मंसूख जो हुए, जो मना किए गए, ये फरोई अहकाम है। ईमानियात पर इसमें कोई तब्दीली नहीं। ईमान हर किताब में है कि अल्लाह एक है, उसके रसूल होंगे, उसके रसूल हैं, सारी चीज़ क़यामत, ये सब कुछ तौरात में भी है, कुरान ने उन्हें सच किया। हाँ, नमाजों की रकतें, हलाल और हराम में फ़र्क, जो उस वक्त में हलाल था यहाँ पर मना किया गया, जो उस वक्त हराम था यहाँ हलाल कर दिया गया। कुछ चीज़ों में फरोई अहकामात में फ़र्क हुआ, कुरान ने मनसूख किए। ये मनसूख करना भी तुम्हारी किताबों की सच्चाई को साबित कर रहा है कि पहले ये हुक्म जो तौरात में तुम कह रहे थे वो कुरान ने बताया कि हाँ ये हुक्म वहाँ मौजूद था, लेकिन अब इस ज़माने में ये हुक्म चलेगा। तो कुरान तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे भी यानी कि तस्दीक करता हुआ जा रहा है, ऐसी तस्दीक कर रहा है कि क़यामत तक के जितने कुरान के पढ़ने वाले उन्हें भी उन चीज़ों को मानना पड़ेगा, सच मानना पड़ेगा। तो कुरान ने तो तुम्हारे चर्चे कर दिए, तुम्हारी किताबों के, तुम्हारे अंबिया के, तुम्हारे अहकाम के कुरान ने चर्चे किए, तो तुम्हें तो और आगे बढ़ के मानना चाहिए ना। कुरान तो तुम्हारा गवाह है, तो अपने गवाह की यानी तुम्हें साथ देना चाहिए। तो तुम कैसे बेवकूफ़ होते अपने ही गवाह के खिलाफ चले गए हो, अपने ही मदद जो कुरान जो तुम्हारी मदद कर रहा है उसके खिलाफ जा रहे हो। तो बेवकूफ़ी मत करो, ईमान ले आओ। जो तस्दीक कर रहा है तुम्हारी किताबों की, उस तस्दीक पर तुम भी हामी भरो, तुम भी इसकी तस्दीक करो और मुसलमान बन जाओ। इस ये बड़ा एक प्यारा नुक्ता यहाँ पर बयान हुआ। और भी बातें हैं मुसद्दिकन के बारे में, इंशाल्लाह अगले ऑडियो में सुनेंगे। अल्लाह दिल हमें शौक़ अता फरमाए सुनने, और मुझे काश सुनाने का जज्बा परवरदिगार अता फरमाए, समझाने का जज्बा अता फरमाए, हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए। आमीन बिजाहे नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुने, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्रिप्शन बढ़ाएँ और लोगों तक पहुँचाएँ। परवरदिगार करम फरमाए, कबूल फरमाए। अमा अलैना इल्लल बलाग।